बच्चों की रात की कहानियां। कहानी नंबर 42। मेंढक और चिड़िया। एक तालाब के किनारे मेंढक रहता था। उसका कोई दोस्त नहीं था, इसलिए ज्यादातर समय वह तालाब के किनारे ही गुजारा करता था। एक दिन वह तालाब के बाहर घूम रहा था। अचानक एक चिड़िया उसके पास आकर बैठ गई और उससे पूछने लगी, तुम तालाब के बाहर क्यों घूम रहे हो? तुम्हें तालाब में अच्छा नहीं लगता? मेंढक ने निराशा के साथ उत्तर देते हुए कहा, मेरा कोई दोस्त नहीं है, इसलिए मुझे तालाब में रहना पसंद नहीं। चिड़िया ने मेंढक से कहा, क्या तुम मेरे दोस्त बनोगे? मेंढक ने बिना सोचे चिड़िया से दोस्ती कर ली। चिड़िया ने मेंढक से कहा, मैं तुम्हें अपनी तरह आसमान में उड़ना सिखाऊंगी। यह बात सुनते ही मेंढक खुश हो गया। उसे लगा कि वह भी चिड़िया की तरह हवा में उड़ने लगेगा और वह चिड़िया के बोलने पर एक पेड़ पर चढ़ गया। चिड़िया नादान थी। उसने मेंढक से कहा, उड़ने के लिए कोशिश करो और पेड़ से छलांग लगाओ। जैसे ही मेंढक ने पेड़ से छलांग लगाई, वैसे ही मेंढक पेड़ से नीचे धड़ाम से आ गिरा और गिरते ही वह घायल हो गया। ये सब देखने के बाद चिड़िया वहां से भाग गई। वह धीरे धीरे घिसटता हुआ तालाब के अंदर पहुंचा। मेंढक अपनी मूर्खता से बहुत दुखी हुआ। उसे समझ में आ चुका था कि भावनाओं में बहकर अपने परिस्थितियों को पहचाने बिना कार्य करने का अंजाम क्या होता है। और इसी के साथ यह कहानी खत्म हो जाती है। चलो बच्चों, कल फिर मिलते हैं एक नई कहानी के साथ। गुड नाइट।